रहीम। दोस्तों, आज आपको ऐसा नुस्खा बता रहा हूँ जो फेफड़ों के मसाइल के हवाले से अक्सीर आज़म नुस्खा है। इस नुस्खे से आपकी पुरानी से पुरानी खांसी, चाहे वो बलगमी हो या खुश्क खांसी हो, नज़ले ज़ुकाम, गले की खराश का मसला हो, सब ठीक हो जाएगा इंशाअल्लाह। नुस्खा नोट कर लें। सबसे पहले आपने लेना है 2 तोला वर्क की हड़ताल। आपको इस खरल करने में इसको डाल के खरल करना है और इसमें 8 तोला सुंड का पाउडर और 6 तोला काली मिर्च का पाउडर, ये भी पाउडर कर लेना है। थोड़ा थोड़ा ये पाउडर भर की हड़ताल में खरल करते जाएं और इस तरह टोटल पाउडर खरल कर लें। ये 500 मिलीग्राम वाला कैप्सूल भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, शहद में भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं और इंशाल्लाह इससे पुरानी खांसी, गले की खराश, गले के मसाइल, दमा, बलगम सब ठीक हो जाएंगे।